चलिए अब मैं आपको सुंदर ज्ञान गीत सुना रहा हूँ। कहते हैं कि मेरा है जावे नहीं, जावे नहीं है मेरा। जो मेरा है वो जा नहीं सकता, और जो जा गया है, चला गया है, वो मेरा कैसे हो सकता है। कि मेरा है जावे नहीं, जावे नहीं है मेरा। किस्मत में जो मैं लिखा, आवत होत सवेरा। मेरे कर्मों के हिसाब से मैंने जो लिखा है, वो सुबह होते ही मेरी किस्मत में अपने आप आ जाता है। क्या कहते उसने तुमको, कैसे है तड़पाया। अरे क्या कहते उसने तुमको, कैसे है तड़पाया। सुमन जी कैसे है तड़पाया। तुमने किसी को तड़पाया है, लौट के फल वो आया। तुमने किसी को तड़पाया, लौट के फल वो आया। अगर आपने किसी को दगा किया है तो आपके साथ कोई न कोई दगा करेगा। अगर आपने किसी को तड़पाया है तो आपको कोई न कोई तड़पाएगा। अगर आपने किसी को लूटा है तो आपको कोई न कोई जरूर लूटेगा। कि क्या कहते उसने तुमको, कैसे है तड़पाया। तुमने किसी को तड़पाया है, लौट के फल वो आया। यानी कि हम जो भी करते हैं थोड़े दिनों के बाद हमारे साथ वैसा ही होता है। इसलिए कोई भी काम करने से पहले हमें सोचना चाहिए कि अगर ये काम हमारे साथ हो तो क्या हमें अच्छा लगेगा। अगर हमें अच्छा लगता है तो हम करें, अगर हमें अच्छा नहीं लगता है तो हम नहीं करें। कि बीबी बच्चे करम से मिले, मित्र करम से मिलते। बीबी बच्चे करम से मिले, मित्र करम से मिलते। और लेन देन गर ना होवे तो दो दिल नहीं है खिलते। लेन देन गर ना होवे तो दो दिल नहीं है खिलते। अब आग में कदही डालो, आओ विधि विधि उसको सींचो। अरे बाग में कदही डालो और विधि विधि इसको सींचो। और सुमन को खिल जाएंगे, किसी से ना तुम पूछो, किसी से ना तुम पूछो। अरे बाग में कदही डालो और विधि विधि उसको सींचो। और सुमन को खिल जाएंगे, किसी से ना तुम पूछो। आओ बैठे बैठे रोवोगे, काम न खुद का करते। अरे बैठे बैठे रोवोगे, काम न खुद का करते। ऐसे मूर्ख प्राणी और दुखी दुखी ही रहते। हमें आदत पड़ी हुई है कि हमारा काम कोई और कर देवे। जब आप किसी और के आधारित हो जाते हैं तो आपको सुख कभी नहीं मिल सकता है। कि पराधीन सपने हूँ सुख नाही। जब आप किसी के अधीन होंगे आपको सुख कैसे मिलेगा। इसलिए अपना काम अपने हाथों से अपने खड़े रह के खुद ही करो। कि बैठे बैठे रोवोगे, काम न खुद का करते। ऐसे मूर्ख प्राणी दुखी दुखी हैं रहते। अहो सवेरे करो मजूरे, मिले मजूरी पूरी। अरे हो सवेरे करो मजूरी, मिले मजूरी पूरी। कर्म निष्ठ मानुष के, हर कर्म निष्ठ मानुष की एक इच्छा रहे अधूरी। अरे इच्छा रहती नहीं अधूरी। हर कर्मनिष्ठ मानुष की इच्छा रहती नहीं अधूरी। कर्मनिष्ठ जो मनुष्य होता है उसकी कोई भी इच्छा अधूरी नहीं रहती है मित्रों।
कि हो सवेरे करो मजूरी, मिले मजूरी पूरी। कर्मनिष्ठ मनुष्य की इच्छा रहती नहीं अधूरी, सुमन जी रहती नहीं अधूरी। हम कहते हैं वो कर लेगा, कोई काम नहीं होता। अरे हम कहते हैं वो कर लेगा, कोई काम नहीं होता। और अभिमान से भरी है दुनिया, अभिमानी ही रोता, अभिमानी ही रोता। और ठाट बाट से रहना है, काम न कोई करना है। पूरा जीवन दुख में बीते सुमन, क्या ये कहना है। पूरा जीवन दुख में बीते सुमन, क्या ये कहना है। अभिमानी आदमी कभी सुखी नहीं हो सकता है मित्रों, इसलिए हमें अभिमान से बहुत ही दूर रहना चाहिए। ऐसे ही दिव्य बातें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइबर करो, लाइक करो। और अगर आपके जीवन में कोई विशेष प्रश्न है, आपको रास्ता नहीं मिल रहा है, हमसे पूछो। शास्त्र के मत के अनुसार हम आपको जवाब देंगे, वो भी बिल्कुल फ्री। 9825200108। जय बोले, अपना ध्यान रखो।